हेलो फ्रेंड नमस्कार गुड मॉर्निंग। आज 20 नवेम्बर 2020 आज दिन 20टी बड़ गुरुत्वपूर्ण लाटेस्ट न्यूज अपडेट पाइपारे। आज बड़ खबर जानवे हेलमेट न पिंधिले 3 मास हम आपण ड्राइविंग लाइसेंस बातिल ताहा सहित अन्य कौन नियम रही जानी नियंतु। ताहा सहित अन्य खबर रे बाल्य विवाह को नहीं ओडिशा सरकार को बड़ पदक्षेप। ताहा सहित पुणी थरे फेरिला रात्रिकालीन कर्फ्यू। राजनीति ठू आरंभ करी सुना दर पुणी कमिला 6000। से आपण को अनुरोध वीडियो को लाइक करेंगे, तले लाल कलर बटन को टच करी सब्सक्राइब करी पाखे बेल बटन को टच करी ऑल नोटिफिकेशन ओके कर रखिए, जहाद्वारा देश विदेश ठू आरंभ करी ओडिशार समस्त जिलार गुरुत्वपूर्ण खबर पाइपारे। परवर्ती खबर केंद्र स्वास्थ्य मंत्री बड़ घोषणा। कोविड योद्धा पिला एमबीबीएस रे 5 सीट संरक्षण रहिबो। सूचना अनुसार देश में कोरोना योद्धा भाव आगधाड़ी रे लड़ुथिबा व्यक्ति पिला एमबीबीएस रे मिलिबो 5 सीट संरक्षण। एने केंद्र स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह घोषणा करिसेंती। से कहिसेंती जे बैचलर ऑफ मेडिसिन, बैचलर ऑफ सर्जरी बा एमबीबीएस रे कोरोना योद्धा पिला 5 सीट संरक्षित रखाजिबो। आज परवर्ती खबर सामुद्रिक माछ चाष रे देश रे ओडिशा श्रेष्ठ। सूचना अनुसार सामुद्रिक माछ उत्पादन सह माछ चाष रे भित्तिभूमिर विकास नहीं ओडिशा को श्रेष्ठ पुरस्कार मिलिबो। एने वर्तमान सुधा केंद्र मत्स्य प्राणी संपद विकास मंत्रालय पक्षर पुरस्कार राशि आसंता 21 तारीख रे ओडिशा को दिया जिवो। परवर्ती खबर सरकार बड़ निष्पत्ति। एणिकी 2030 सुधा बाल्य विवाह मुक्त हब ओडिशा। सूचना अनुसार 2030 सुधा बाल्य विवाह मुक्त होगापाई राज्य सरकार बहुत बड़ पदक्षेप नहीं। कारण 2030 बेलू ओडिशा बाल्य विवाह घटना आउ देखा मिलबनी। एने ओडिशा सरकार सबु जिलापाल को निर्देश देइछंती। कारण ओडिशा रे एमिति विभिन्न जिला अच्छी आज भी परंपरा ना रे बाल्य विवाह चलुथिबा बेले सेपटे राज्य सरकार यहाकू घोर विरोध करिसंती। परवर्ती खबर 150 कोटी कोरोना टीका किनिबाकू भारत देला एडवांस। टीका किनिबारे 3 नंबर स्थान रे विश्व रे भारत। सूचना अनुसार भारत समेत पृथ्वीर अनेक देश रे कोरोना टीकार परीक्षण एवं अंतिम पर्यायर पहुंची। किंतु मोदी सरकार देशवासी बहुत बड़ खुशी खबर देइचंती। कारण भारत सरकार कोरोना टीका को नहीं 150 कोटी रु अधिक डोज किनिबाकू एडवांस बुकिंग आरंभ करिसंती। परवर्ती खबर छात्र छात्री माने पढ़िबा पाई राज्य रे खोलिबो कैंपस। सूचना अनुसार राज्य में धीरे धीरे कमुची कोरोना संक्रमण संख्या। विलंबर हेले सीधा विश्वविद्यालय रे परीक्षा हब। एने उच्च शिक्षा मंत्री अरुण साहू अपडेट देइछंती। से कहिसंती जे केंद्र और राज्य सरकार को गाइडलाइन अनुसार पदक्षेप निया जिवो। पिला माने किपरि पाठ पढ़िबे सेथिपाई अति शीघ्र खोला जिवो कैंपस। परवर्ती खबर पाने पाइला पाकिस्तान पीओके रे पुणी थरे एयर स्ट्राइक कला भारतीय वायुसेना। सूचना अनुसार पाक अधिकृत काश्मीर रे बड़ धरणर एयर स्ट्राइक होईची। पीओके रे थिबा आतंकवादी लॉन्च पैड उपरे एयर स्ट्राइक कला भारतीय वायुसेना। एने पीटीआई पक्षर सूचना दिया जाइछि। पूर्वरु पाकिस्तान उपरे एयर स्ट्राइक करथिला भारत पुणी थरे पाकिस्तान को पाने देइछि भारतीय वायुसेना। आज परवर्ती खबर आज ठारू राज्य रे विधानसभार शीत अधिवेशन बसिबो। सूचना अनुसार दीर्घ दिन पर आज ठारू विधानसभा परिषद रे शीत अधिवेशन आरंभ होबाकू जाउछि। आज परवर्ती खबर बैंक अकाउंट रु टंका उठाई 40% क्षति सहुचंती मनरेगा श्रमिक। जदि आपण जणे श्रमिक ताहले जानि नियंतु। सूचना अनुसार मनरेगा श्रमिक मानकू सेमानक जरूरी बाबद टंका सीधा सड़क सरकार सेमानक बैंक अकाउंट को पठाई देउचंती। किंतु एभली व्यवस्था सेमानकर लाभ परिवर्ते अधिक क्षति होउची। केमिति क्षति होउची जानि नियंतु। कारण से माने बैंक अकाउंट को टंका उठेबा पाई बैंक को जाउचंती। सेथिपाई
गोटे दिनर काम बंद रोचे से मनरेगा श्रमिक मानक 40% क्षति सहिबाकू पड़ुची। परवर्ती खबर ओडिशा रे हब आउ 3टी मेडिकल कॉलेज। सूचना अनुसार खूब शीघ्र तालचेर सुंदरगढ़ और पुरी रे हबाकू जाउची 3टी मेडिकल कॉलेज। 3टी मेडिकल कॉलेजर अग्रगति नहीं समीक्षा करिसेंती मुख्य शासन सचिव असित त्रिपाठी। ताहा सहित प्रति मेडिकल कॉलेज रहिबो 100टी लेखाएं सीटी। परवर्ती खबर बढ़ुची चीन प्रति आक्रोश पछकू हटिबाकू कही एलआईसी रे बढ़ाउची चीन सेना। सूचना अनुसार गत किछि मास हब चीन एवं भारत मध्य युद्ध चली बेले बारंबार समाधान पाई दुई देश बसुचंती हेले किछि सेथिरु सुफल मिल पारुनाई। तेबे निकट रे एक बैठक रे बसिथिला जेउथिरे दुई देश सेमानक सेना दुई सेना मध्यरे सीमारू पछकू हटाइबे, किंतु एपरि स्थले चीन भारत को कड़ा जवाब देबाकू चेष्टा करुछि। कारण सीमारू सैन्य को पछरू हटाइबा बदल दिन को दिन लद्दाख रे चीन बढ़ाऊँच निजर सैन्य शक्ति। परवर्ती खबर कोरोना संक्रमण को दृष्टि रखी पारादीप रे कलिंग बाली यात्रा बातिल कला जिला प्रशासन। सूचना अनुसार जगतसिंहपुर जिला पारादीपुर आसी बड़ खबर। कोरोना महामारी को दृष्टि रखी पारादीप रे बहुदिन होइथिबा कलिंग बाली यात्रा को प्रशासन स्थगित करिछि। आजिर परवर्ती खबर 6000 टंका सस्ता हैला सुना दाम। सूचना अनुसार घरोई बजार रे सुना रूपा दाम पुणी थरे सस्ता होइछि। कारण सुना दाम एबे 10 ग्राम प्रति 50,180 टंकार अच्छी। पूर्वर अगस्ट मासरे देश में सुना दाम 56,000 थिबा बेले वर्तमान सुधा 6,000 कमी सुना दाम 10 ग्राम प्रति 50,180 टंकार पहुंची। आजिर परवर्ती खबर कलंकी लागिलाणी पानीय जल प्रकल्प हेले लोकं को मिलुनी पानीय जल। सूचना अनुसार सरकार जनसाधारण को शुद्ध पानीय जल जोगाइबा पाई प्रति ग्राम पंचायतर विभिन्न ग्राम रे लक्ष लक्ष टंका राजस्व व्यय करी पानीय जल प्रकल्प निर्माण करुचंती, किंतु किछि ठिकादार स्थानीय प्रशासनर अवहेला जोगु राज्य सरकार लक्ष लक्ष टंका पानी रे पड़ुची। एपरी एक घटना देखिबाकू मिलिछि नयागढ़ जिला रणपुर रे। कारण पानीय जल प्रकल्प होइथिले मध्य पानी टांकी रे कलंकी लागि गलानी, सेपटे लोकं को मिलिनी ए पर्यंत पानीय जल। आजिर परवर्ती खबर झारसुगुड़ा रे छठ पूजा पाई कटकणा। सर्वसाधारण घाट नदीकूल पोखरी तुठरे जारी हैला 144 धारा। आजिर परवर्ती खबर राज्य सरकार बड़ निष्पत्ति हेलमेट न पिंधिले 3 मास पर्यंत बातिल हब ड्राइविंग लाइसेंस। सूचना अनुसार राज्य सरकार बहुत बड़ नियम परिवर्तन करिसेंती। राज्य सड़क दुर्घटना दिन को दिन बढ़िबारे लागुथिबारु राज्य सरकार एणिकी दुर्घटना बंचिबा पाई समस्त को हेलमेट पिंधिबाकू बाध्यतामूलक करा जायछि। जेउ माने हेलमेट न पिंधिबे तांकर 3 मास पर्यंत ड्राइविंग लाइसेंस को बातिल करा जिवो। ताहा सहित मोटा अंकर जरिमाना देबाकू पड़िबो बोली राज्य सरकार नुआ नियम लागू करिसेंती। जदि आपण बाहर को जाउचंती सावधान रुहंतु, कारण हेलमेट न पिंधिले आपनक पॉकेट रो जरिमाना सहित 3 मास ड्राइविंग लाइसेंस बंद होई पारे। परवर्ती खबर मंडी रे धान किणा मंथर बरगढ़ जिले रे टोकन विभ्राटर समाधान नाही। सूचना अनुसार चाषी अमल करी धान को खଳାରେ रखिछि, किंतु टोकन मिलुनी। जहाकू टोकन मिलुछि तार धान आदि अमल होई नाही किंबा अधपंतरिया रहिछि। एणे खଳାରେ पड़ी रही धान आसी बड़ अभियोग बरगढ़ जो मानकर धान अच्छी से टोकन मिलूनी बोली चाषी माने अभियोग करिसेंती। परवर्ती खबर राउरकेला रे लांचुआ फॉरेस्ट को बांधिला विजिलेंस। सूचना अनुसार लांचुआ फॉरेस्ट को गिरफ करिछि विजिलेंस। जबत होइथिबा गाड़ी छाड़िबा पाई 10,000 टंका लांच नेउथिबा बेले राउरकेला विजिलेंस टीम तांको गिरफ करिछि। कारण आपण जानिथिबे ओडिशा रे किछि भी काम करबाकू हेले प्रथमे लांच दबाकू पड़ुछि। परवर्ती खबर समय सीमा मध्यरे 21टी प्रमुख रास्ता काम सारिबाकू 3टी विभाग को निर्देश देले मुख्य शासन सचिव। सूचना अनुसार
खଣି अंचल विभिन्न दिग को संजोग करुथिबा 21 प्रमुख रास्ता प्रकल्प उपरे सरकार प्राथमिकता देखाइचंती। 21 रास्ता प्रकल्प मध्यरु पूर्त विभागर प्रशासनिक नियंत्रण थिबा 6टी रास्ता मध्य एथिरे काम चली। सेथिपाई एही रास्ता को अतिशीघ्र निर्माण करने को परामर्श दिया जाइछि। परवर्ती खबर ब्लॉक ऑफिस रे नेता और ठिकादार उत्पात धारणा रे बसिले वीडियो। सूचना अनुसार बलांगीर जिला देवगां ब्लॉक सम्मुख रे कार्य बंद करी मुख्य फाटकर ताला देई धारणा रे बसिचंती वीडियो। अभियोग करिसंती जे गतकाली देवगां रु किछि स्थानीय कुजिनेता आसी धमक चमक दौचंती। आजिर परवर्ती खबर चिंता बढ़ाउछि कोरोना पुणी फेरिला रात्रकालीन कर्फ्यू। सूचना अनुसार अहमदाबाद प्रशासन पुणी थरे सहर रे रात्रि कर्फ्यू लागू करने को निष्पत्ति नेइछि। परवर्ती आदेश पर्यंत सहर रे राति 9टारू सकाळ 6टा पर्यंत रात्रि कर्फ्यू लागू करा जिवो। गुजरात रे दिनकू दिन कोरोना संक्रमण संख्या वृद्धि पाउथिबारु अहमदाबाद रे पुणी लागू होईछि रात्रकालीन कर्फ्यू। आजिर परवर्ती खबर आज 7टी जिल्ला रे घन कुहुड़ी सतर्क कला पाणीपाग विभाग। सूचना अनुसार आज सकाळे घन कुहुड़ी रहिबो। सेथिपाई 7टी जिल्ला हला कटक अनुगुल ढेंकानाल मयूरभंज जाजपुर कंधमाल बालेश्वर रे घन कुहुड़ी प्रभाव पड़िबो। आजिर परवर्ती खबर आसिला सलमान खान को कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव। सूचना अनुसार भाईजान फैन को पाई आउ एक बड़ खुशी खबर, कारण सलमान खान को ड्राइवर कोरोना पॉजिटिव हेबा परे समस्तंकर डर थिला सल्लू मियां को कोरोना होई पारे, किंतु रिपोर्ट आसीची सलमान खान को कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव। आजिर परवर्ती खबर राजधानी रे बढ़िला विज्ञापन लाइसेंस फी। सूचना अनुसार गला 5 वर्ष है घरोई जमी उपरे विज्ञापन पाई लाइसेंस फी बदली नथिला। ना को मात्र किछि टंका देले विराट विराट विज्ञापन झुलाई होउथिला। घर मालिक माने सीधा सड़क विज्ञापन एजेंसी ठारू फायदा कमाउथिले, किंतु बीएमसी को क्षति सहिबा को पड़ुथिला। सेथिपाई बीएमसी नेइछि नुआ नियम। एबे कोरोना समय रे राजस्व आदाय एक प्रकार ठप हो जाइछि। सेथिपाई विज्ञापन लाइसेंस फी बढ़ाई राजस्व आदाय पाई योजना करा जाइछि। आजिर परवर्ती खबर बैंक गाड़ी रू टंका। आजिर परवर्ती खबर बैंक गाड़ी रू टंका लुट घटना धरा पड़िले नाबालक समेत 9 डकायत जबत करागला 10 लाख टंका। सूचना अनुसार संबलपुर जिला कुचिंडा थाना अंतर्गत ठुटिली पिपल ठारे देवगढ़ जिला लईमुरा यूनियन बैंक शाखार नगद 35 लाख टंकारु डकायत मामला रे पुलिस को सफल मिली, कारण 9 जन को पुलिस गिरफ करिछि। आजिर परवर्ती खबर बारिपदार आसिला गुरुत्वपूर्ण तथ्य। पुनः नियुक्ति दाबी रे कोविड केयर होमर नियुक्त एएनएम कर्मी को सीडीएम को कार्यालय सम्मुख रे धारणा देले। आजिर परवर्ती खबर खरस्रोतारू भद्रक को पानी नेबा योजना प्रशासन आंदोलनकारी मुहांमुही। सूचना अनुसार केन्द्रापड़ा राजकनिकारू आसीछि बड़ खबर। खरस्रोतारे प्रस्तावित मेगा पानीय जल प्रकल्प को विरोध करी लागी रहिथिबा आंदोलनकाली विस्फोरक रूप नेइछि। प्रकल्प काम आरंभ करने को आसीथिबा कंपानी कर्तृपक्ष और प्रशासन अधिकारी वर्तमान सुधा ग्रामवासी मुहांमुही होइचंती। आजिर परवर्ती खबर शीत दिने खोला आकाश तले शोइबनी राज्यर कौन शिशु। जिलापाल को निर्देश देले राज्य शिशु अधिकार सुरक्षा आयोग। सूचना अनुसार एणिकी ओडिशा रे शीत दिने बाहर कौन शिशु शोई पारिबे नाही, एने समस्त जिलापाल को निर्देश देइचंती शिशु अधिकार सुरक्षा आयोग। आजिर परवर्ती खबर मोदी सरकार को आह्वान देले तेलंगाना मुख्यमंत्री। सूचना अनुसार मोदी सरकार और बीजेपी को चैलेंज देले तेलंगाना मुख्यमंत्री तथा तेलंगाना राष्ट्र समितिर अध्यक्ष के चंद्रशेखर राव। केसीआर कहिसंती जे बीजेपी समस्त विरोधी दल को एकत्रित करिछि, जहाद्वारा बीजेपी को देशर समस्त विरोधी दल एकत्रित होई विरोध करिवे। सेथिपाई से आग को निश्चय आसिबे। न्यूज़टी संपूर्ण देखिथिबारु आपनको धन्यवाद। सेथिपाई वीडियो को समस्त ओडिशावासी को शेयर करंतु। समस्ते सकाळर सबकिछि गुरुत्वपूर्ण खबर निज जिल्लार पाई पारिबे।